सो दिस इज़ मी आकिब एंड आई एम बैक विद अ न्यू एपिसोड ऑफ अनबॉक्सिंग। सो आज हमारे पास एक नहीं दो नहीं तीन तीन चीज़ें हैं। वैसे एक कीबोर्ड भी है, उसकी वीडियो बहुत जल्द आएगी मेरी चैनल में, मगर अभी ये करते हैं। अभी हमारे पास एक है एयरपॉड्स प्रो। दूसरा हमारे पास एक नई स्मार्ट वॉच आई थी लेटेस्ट T800 अल्ट्रा, और उसके स्ट्रैप्स हैं पिंक कलर में, और ये इसके वो है क्या कहते हैं चार्जर। कौन से कलर में? पिंक कलर में, पिंक पीच एक ही बात है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, इसको साइड में रखते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने T800 से, जो मैंने ली है ब्लैक की ली है। मैं मतलब मेरी बहन की बर्थडे आ रही है 6 फरवरी को, तो उसके लिए भी ये ब्लैक में मिल रही थी, तो इस वजह से वो लिए। स्टार्टिंग करें तो हमें ये चाइनीज़ का वो मिल जाता है मेन्यू, जो भी क्या इन्फॉर्मेशन। सबसे पहले खोलने से हमारे पास सबसे पहले आती है स्मार्ट वॉच। ये मैंने खोल के चेक की थी, ये देखते हैं, साइड में रखते हैं इसका पहले। तो ये वही ब्लैक स्ट्रैप्स आते हैं इसके, और इसका चार्जर आता है इसके हिसाब से। उसके अलावा डिब्बे का काम का नहीं है। तो सबसे पहले ये स्टेप्स ऐसे दिखते हैं, और सबसे पहले स्टार्ट करें तो यहाँ पे हमारे पास ये बटन है जिससे ये लॉक स्क्रीन दिखाता है, और इससे आपके चेंज होते हैं डायल्स, और इससे आपके पास स्पोर्ट्स आएंगे। ये एक्स्ट्रा बटन दिए, पहले नहीं था इनके पास। और इस बार डिस्प्ले बहुत अच्छा दिया है 1.99 का। तो ऊपर की तरफ जाएं, ऊपर वो मैसेजेस आएंगे, नीचे की तरफ टॉर्च वाले तो फालतू सी जाती हैं। और फिर लेफ़्ट साइड में करें तो ये आपके पास आ जाता है, सीधा हाथ में कुछ नहीं आएगा। तो इसके अंदर फ़ीचर दिखते हैं। ओह, ये अच्छा फ़ीचर था। पहले हम करते हैं सबसे पहले हार्ट रेट, ब्लड, ये तो सब नॉर्मल चीज़ें। मेन्यू स्टाइल, इसके अंदर 6 मेन्यू स्टाइल आते हैं, फेसबुक वगैरह सब ये नॉर्मल चीज़ें, तो सही है। ये तो हमारे काम का नहीं है, पहले भी देखा था हमने। स्मार्ट वॉच बहुत अच्छी है देखने में। तो इसको करते हैं साइड में। ये तो स्टेप तो वही होंगे पिंक कलर में, इसको भी खोल ही लेते हैं। कुछ ऐसे होंगे, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, बस कलर का डिफरेंस है। बस ये थोड़ा लड़कियों के हिसाब का है, लड़कों के हिसाब का है, तो ये देखेंगे बाद में। इसको भी करते हैं साइड में। ये आ जाता है चार्जर आपके पास, ये तो नॉर्मल से होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं, जो मेन चीज़ है एयरपोर्ट सेकंड जनरेशन वाले, वो खोल के देखते हैं। सबसे पहले हम इसको मेरे पास सीज़र मैं नहीं लाया, फुल पैक्ड है, फुल पीस में आता हूँ दोस्तों। सो आई एम बैक, और सीज़र में ले आया हूँ। और मैंने असल में कीबोर्ड भी लिया है, वो कीबोर्ड की वीडियो भी अलग से जल्द चल जाएगी। वो है 60% कीबोर्ड नहीं है, 60% कीबोर्ड लिया है, मगर उसकी बस बहुत अच्छी बात है, वो आपको मैं दिखाऊंगा। और ये हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमने अनबॉक्सिंग कर लिया। खोलते ही ऐसे दिखता है। इसको हम खोलेंगे, वहाँ से ग्रीन कलर का स्ट्राइप ऊपर नीचे भी। नीचे भी ऊपर भी। खुल गया, यहाँ से भी खुल गया। तो अब खोलते हैं अपना डिब्बा। डिज़ाइन बाय एप्पल आता है स्टार्टिंग में। यहाँ से हम ये खोलेंगे, ये हमें मिलेंगे कुछ मैनुअल्स के, कैसे चलाना है ये वगैरह वगैरह, ये मिलेगा। इसके अलावा सभी मैनुअल थे, सारे मैनुअल। हो माय गॉड। तो आपके पास मेन चीज़ आती है आपके एयरपोर्ट्स प्रो। इसको उठा के करते हैं साइड में। फिर इसके नीचे भी कुछ है। इसके साथ भी चार्जर मिला है। ये भी सेम ही होगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इसके और इससे, बस ये इसके साथ में अलग था। और ये मतलब ये आपके पास आ जाएंगे, उसके जो कोने साइड के होते हैं, जिसका नाम याद नहीं आ रहा। तो इसको करते हैं अंदर साइड में। मेन चीज़ है आपके पास ये। तो सबसे पहले इसको खोलते हैं। ओह माय गॉड, फुल यहाँ आपकी चार्जर के वो आ जाएगी पोर्ट आपके, यहाँ से ब्लूटूथ वायरलेस वगैरह, और यहाँ पे ये लाइटनिंग का कुछ होगा। और यहाँ से खोलते हैं, ये आपके पास आ जाते हैं आपके एयरपोर्ट्स प्रो। वाइट में, ब्लैक में भी आते हैं। नीचे से नहीं पकड़ा जाता, उस फुल नीचे जो टॉप है उसको नीचे से नहीं पकड़ा जाता। तो ये मैग्नेटिक आते हैं, मतलब ये चार्ज भी डायरेक्ट होते हैं। तो आज की वीडियो में मतलब
हम लोग ने एक ईयरपोड्स करे, इसके स्ट्रैप्स करे पिंक कलर के, ये वाले, और आपकी आती है ये तो चार्ज वगैरह हम दिखाएंगे नहीं, फालतू चीज़ होती हैं। और ये आपकी मेन स्मार्ट वॉच के अंदर कुछ फंक्शन वगैरह देखें तो इस पर ऐसे क्लिक करेंगे तो लाइट चेंज हो जाएगी सेकंड में, बस ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके भी लाइट चेंज हो जाएंगी। ये तो वैसे ही वो है, इस पर कुछ नहीं होता, तो ये नॉर्मल चीज़ है। तो उसके अलावा इस पर देखा जाए सेटिंग्स, मेन गेम्स हैं इस पर, वो गेम्स तो वही बच्चे वाले हैं, मज़ा नहीं आता इस पर, तो हटा देते हैं इसको, बोरिंग हो जाएगा। और फेसबुक वगैरह, कैलकुलेटर भी आता वो है। कैलकुलेटर भी है इस पर, तो पहली वाली वॉच में नहीं था, तो इस पर कैलकुलेटर भी आता है। कभी कभार होता है कोई फालतू चीज़ भी आती है। सेटिंग के अंदर आपको चेंज इन वॉच आ जाएगा। अरे यार मुझे भूल गया, ये उससे होता है, आगे सेटिंग सीरी आ जाएगा, ये भी है नहीं, तो पीछे करते हैं इसको, ये भी नहीं, फालतू है। अबाउट में जा सकते हैं, अबाउट में ये वही ठीक है। लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, आपके पास टाइम है, डेट है, ये तो सब में होता है। ग्लोबल टाइम, ये इसके अलावा बैट लैम्प पे ये साइड की सेटिंग, मतलब अच्छा, ये जो आपके पास ये बटन है इधर आप कुछ भी लगा सकते हैं, हेड रेट कुछ भी, गेम वगैरह। स्प्लिट स्क्रीन, और ये नॉर्मल स्क्रीन है, इधर विजिबल नहीं होगी स्क्रीन। तो ये आपकी सेटिंग्स है इस पर। और क्या है, बैकलाइट ब्राइटनेस का भी है, वरना पहले में नहीं था। यहाँ से आपकी फुल हो जाएगी, अटक गई, तो इसका हम फुल हाई कर देते हैं। तो ये हमारी स्मार्ट वॉच थी। तो ये आज की वीडियो में हमने 3 चीज़ें खोली हैं, और बहुत जल्द मेरे चैनल में कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग भी आने वाली 60%। और तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको लेना हो तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। तो आप मिलेंगे अगली वीडियो में, अब तक के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।